Boil some tulsi leaves and water. Take 5-6 leaves of tulsi. तुलसी के 5-6 पत्ते पानी में उबाले. When the water turns light green, just remove it from the stove and take the water in a glass. जब पानी का कलर हल्का ग्रीन हो जाए, हरा हो जाए, तब उसे गैस से उतार ले और उसके अंदर ऐड 1 टेबलस्पून ऑफ हनी, 1 चम्मच शहद का उसमें मिलाए और पी ले. इससे आपकी खांसी की प्रॉब्लम दूर हो जाएगी. कॉफ प्रॉब्लम विल बी रिलीज इमीडिएटली आफ्टर ड्रिंकिंग दिस वाटर. ऐड 1 टीस्पून ऑफ honey, शहद मिलाए. If you like my video, do subscribe my channel, do share it with your friends and relatives, do comment. If you just want to say hi, do comment below. अपना फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करें. कोई भी प्रॉब्लम हो नीचे कमेंट में आप आपकी प्रॉब्लम जो भी चाहते हैं, कुछ भी कंफ्यूजन हो आप लिख सकते हैं. एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकॉन दबाना ना भूले. Soon I'll be coming back with another awesome video. Thank you. Bye bye. जल्द ही मैं एक दूसरे वीडियो के साथ दोबारा आऊंगी. Thank you. Bye bye.